वॉइस इफेक्ट्स यानी कि साउंड इफेक्ट जिसके बिना हमारी वीडियो बना पाने की पानी पड़ी है। और साथ में ये साउंड डिजाइनिंग का भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और क्रूशियल पार्ट है, क्योंकि साउंड डिजाइनिंग में मेनली तीन ही चीज़ होती हैं, तुम्हारा वॉइस ओवर, बैकग्राउंड म्यूजिक और साउंड इफेक्ट। और आज मैं आपको बेस्ट साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जिसमें हर कैटेगरी के एकदम बेस्ट साउंड इफेक्ट है, चाहे वो हिट इम्पैक्ट, राइजेस, सडनली अपीयर, वुश, ट्रांजिशन, वुश, मूवमेंट, वुश, पॉजिटिव, जिंजर आईक्यू मूवमेंट, कोई सा भी साउंड इफेक्ट हो, कोई सी भी कैटेगरी हो, हर साउंड इफेक्ट के हर कैटेगरी का एकदम बेस्ट साउंड इफेक्ट आज मैं आपको देने वाला हूँ, जिसमें 10, 20, 30 नहीं बहुत ही ज्यादा साउंड इफेक्ट है। पूरी वीडियो देखने के लिए यहाँ पे क्लिक करें या डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक है, तो जाओ पूरी वीडियो देख लो। और हाँ, अगर पूरी वीडियो नहीं देखी तो